दोस्तों मेरा प्रणाम और पैलाक। दोस्तों आप सभी को हिंदू नववर्ष और नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। और आज का ब्लॉग है जो पहाड़ों में चल रही है गेहूं की कटाई और चुटाई। आज इस ब्लॉग में ये रहेगा, तो चलते हैं खेतों की तरफ और दिखाते हैं आज पहाड़ में कैसे की जाती है कटाई और चुटाई। झांसा पहाड़ की औरत है, क्या खाते हैं? अब इसे डंडे से मारेंगे इसके ऊपर, गेहूं के ऊपर। तैयारी चल रही है यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे गेहूं की चुटाई चल रही है, चुटाई। धूस रहे हैं, धूस। यहाँ पे चल रही है छत में चल रही है चुटाई। तगड़ी चुटाई चल रही है। टूटने के बाद ये हाल हो गया इनका, मड़वा दुसाई होगी। बेचारे कैसे गेहूं थे, बाली थी। पंखे से हवा आ रही है और ये बेकार बेकार। ये देखो गेहूं, बहुत मेहनत लगती है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाय बाय, थैंक यू सो मच।